आपको श्यामा भाई की कसम, ये वीडियो शेयर जरूर करना, काल आपको शेयर नहीं करने देगा। पर अगर आपने ये वीडियो शेयर कर दी तो आपकी किस्मत का सितारा भी चमक जाएगा। जो जो आपकी इच्छा है, मनोकामना है, सब कुछ पूरी कर देंगे। ये श्यामा बाबा का दरबार है, अगर आप इनके लिए थोड़ा सा करोगे ना, ये आपके लिए 100 गुना ज्यादा करेंगे। याद रखना, बाबा की इतनी सुंदर वीडियो शेयर जरूर करना। क्या पता आज का शेयर आपकी किस्मत बदल दे। तो लिख दो कमेंट में जय श्री श्याम, शेयर जरूर कर देना।